सोने से कबल अदरक का टुकड़ा खा लिया करो। पेट बाहर नहीं आएगा। खाया पिया सब कुछ जल्दी हजम करने के लिए हर लुक्मे को खूब चबाकर अंदर निगला करो। इससे आपको जिंदगी भर कब्ज, बदहजमी और पेट की गैस का मिसला नहीं होगा। अगर आप जरा मेहनत वाला काम करते हैं तो हल्का सा इत्र जरूर लगा लिया करें। जो लोग नाखून खाते हैं वो बहुत सी बीमारियों के घेरे में आ जाते हैं, क्योंकि नाखूनों में गंदे जरासीम होते हैं। क्या आपको मालूम है, आपकी खांसी से निकलने वाले जरासीम 2 मीटर तक सफर करते हैं। मछली का तेल नजर को तेज करता है। चेहरे के साथ अपने पूरे बदन को खूबसूरत करना है तो रोजाना सेब खाओ। प्यासे को पानी पिलाओ, मुरादें पूरी होंगी। तकिए के बगैर सो जाने से कमर का दर्द कम होगा और रीढ़ की हड्डी मजबूत होगी। एहतलाम के मरीज को रात को खजूर खाने से परहेज करना चाहिए। पेट की चर्बी को चंद दिनों में पिघलना है तो पानी में संतरे के बीज डालकर पी लो। बदन की खूबसूरती बढ़ाने के लिए रोजाना 5 दाने अंजीर खाएं। अगर घर में से किसी की खांसी न जाती हो तो इसको टिंडों का सालन खिलाएं। दही के साथ बादाम खाओ, ताकत आएगी। सब्ज चाय में लहसुन शामिल करके पी लो, जिस्म के हर हिस्से में ताकत उभर आएगी। खाली पेट सूना उम्र में कमी लाता है। गर्मियों के अंदर नीम गर्म पानी पी लिया करो। दुनिया की कोई ऐसी बीमारी नहीं जो आपको छू सकेगी। आखिर में इस हिदायत पर भी जरूर अमल करें। ये सिर्फ आम मालूमात हैं। याद रहे, किसी भी चीज का इस्तेमाल अपने मुआलिज के मशवरे के बगैर मत करें। ये सब आम मालूमात के लिए है। इस्तेमाल से पहले चेकअप करवाएं और डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक इस्तेमाल करें। शुक्रिया। मजीद मालूमाती वीडियोस और न्यूज़ टोटके सुनने के लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। लाइक करें, शेयर करें। कमेंट में जरूर अपनी राय शामिल करें। ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज।